दोस्तों, मगरमच्छ के जबड़े इतने मजबूत होते हैं कि अगर कोई शिकार एक बार मगरमच्छ के मुंह में आ जाए तो उसका बचना बहुत ही मुश्किल होता है। लेकिन एक ऐसा पक्षी है जो मगरमच्छ के मुंह के अंदर जाकर अपना खाना खाता है और मगरमच्छ उस पक्षी को खाता नहीं है। उस पक्षी का नाम है इजिप्शियन प्लोवर बर्ड। दरअसल यह पक्षी मगरमच्छ के दांतों में फंसे हुए खाने को चुग चुग के खाता है, जिससे मगरमच्छ के दांत साफ हो जाते हैं और उस पक्षी को खाना मिल जाता है। इस तरह से दोनों को फायदा होता है, जिसकी वजह से मगरमच्छ कभी भी उस पक्षी को कोई हानि नहीं पहुंचाता। दोस्तों, ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।